अब बारी है सीमा जी की। सीमा त्रिवेदी जी। सीमा त्रिवेदी जी के बारे में बोलना चाहूँगी। बहुत अच्छा लिखती हैं, बहुत अच्छा बोलती हैं और अक्सर वो खुद से खुद की पहचान करती रहती हैं। तो उनके लिए एक शेर पढ़ना चाहूँगी। जो लोग खुद को पढ़ते हैं और फिर छोड़ देते हैं, जो लोग खुद को पढ़ते हैं फिर छोड़ देते हैं, वो ज़िंदगी में एक नया पन्ना जोड़ देते हैं। तो बस इसी नए पन्ने को जोड़ने के लिए सीमा जी का स्वागत है। नमस्कार, मैं सीमा त्रिवेदी। डिवाइन मेलोडीज़ के तहज़ीब कार्यक्रम में मैं अक्सर आती रही हूँ और उसके लिए मैं किशन सेठी भाई का हार्दिक धन्यवाद देती हूँ। तो जैसे खुद से खुद की पहचान अभी बाकी है, ज़िंदगी के कुछ नए अनुभवों से मुलाकात अभी बाकी है। ए वक्त थोड़ा और ठहर जा, इस चेहरे से एक व्यक्तित्व की नई मुलाकात अभी बाकी है। तो कुछ ऐसी ही आशा मैं आज देश की बेटियों के लिए रखती हूँ और उनके लिए चंद पंक्तियाँ प्रस्तुत करती हूँ। परिंदे जैसे पंखों से, परिंदे जैसे पंखों से गगन तक पैंग भर पाऊँ, मैं छू लूँ चाँद तारों को, मैं छू लूँ चाँद तारों को, घटा आगोश में लाऊं। मेरे इन हौसलों में, मेरे इन हौसलों में सूर्य के किरणों की ताकत है। मैं इस देश की बिटिया गर सुरक्षित आसमां पाऊं, मैं इस देश की बिटिया सुरक्षित आसमां पाऊं। और दोस्ती पर कुछ लाइनें हैं। तुम्हारे साथ यारों ने, हम मजबूर हो जाते हैं अपने दोस्ती में, तुम्हारे साथ यारों ने दीवाना कर दिया मुझको, तुम्हारे साथ यारों ने दीवाना कर दिया मुझको, नज़र ना आने का कोई बहाना कर दिया मुझको, नज़र ना आने का कोई बहाना कर दिया मुझको। अरे ये दोस्ती की रीत है ताउम्र निभाने की, अरे ये दोस्ती की रीत है ताउम्र निभाने की। फंसे मझधार में जो हम बेगाना कर दिया मुझको, फंसे मझधार में जो हम बेगाना कर दिया मुझको। और मेरे अभी साथियों ने होली पे कहा, बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं पढ़ी, तो कुछ पंक्तियां होली को एक नया आवाम देते हुए, एक नया रूप देते हुए मैं होली बनाना चाहूँगी। जला के मन के बैरों को चलो होली मनाते हैं, जला के मन के बैरों को चलो होली मनाते हैं। हृदय से द्वेष और ईर्ष्या की कटुता को मिटाते हैं, हृदय से देश और कटुता, ईर्ष्या की कटुता को मिटाते हैं। भ्रमित ए नौजवानों तुम, भ्रमित ए नौजवानों तुम, खून की होली तो मत खेलो, भ्रमित ए नौजवानों तुम, खून की होली तो मत खेलो। चलो माँ भारती के कर्ज को कुछ यूँ चुकाते हैं, चलो माँ भारती के कर्ज को कुछ यूँ चुकाते हैं। और चार और पंक्तियाँ हैं। मेरे गंगा का पानी तो कभी खारा नहीं होता, मेरे गंगा का पानी तो कभी खारा नहीं होता, दिलों की बस्ती जो उजड़े कोई न्यारा नहीं होता, दिलों की बस्ती जो उजड़े कोई न्यारा नहीं होता। अरे ये ठेकेदार महजब के तो इंसान तक को बेचेंगे, ये ठेकेदार महजब के तो इंसान तक को बेचेंगे, जलाते इनकी होली का तो बंटवारा नहीं होता, जलाते इनकी होली का तो बंटवारा नहीं होता। अभी कुछ समय पहले सफाई करने गई तो खतों का एक पुलिंदा मिला। अब वो वक्त चला गया जब हम खत चिट्ठियाँ लिखा करते हैं, सब कुछ मेल से व्हाट्सएप से हो जाता है। तो उस छोटे से प्यारे से पन्नों से मैंने कुछ पंक्तियाँ बोली है। खत क्या है? एक खत एक कथा, कभी खुशी कभी व्यथा, एक खत एक कथा, कभी खुशी कभी व्यथा, कभी नसीहत माँ की बाबा का दुलार, नसीहत माँ की बाबा का दुलार, स्नेहामृत भाई की बहनों का प्यार, कभी परंपराएं, हम लोग जब नए नए तो उसमें परंपराएं भी लिख के आया करती थी कि ये त्यौहार ऐसे मनाओ, कभी परंपराएं, कभी रीतियों का ज्ञान, संदेशों से आते सूखे रिश्तों में प्राण, एक खत एक कथा, कभी खुशी कभी व्यथा। आमों की बौर और झूले की डोर,
आमों की बौर और झूले की डोर, सावनी पुरवाई में गीतों का लोर। सावनी पुरवाई में गीतों की लोर, संखियों सम झूले जैसे जंगल में मोर। सखियों संग झूमे जैसे जंगल में मोर, लिफाफों में फिर लौटा उन्हीं शौखियों का दौर। लिफाफों में फिर लौटा उन्हीं शौखियों का दौर। एक खत, एक कथा, कभी खुशी कभी व्यथा। और अंतिम 4 पंक्तियों में आपका ध्यान चाहूँगी। अकथित प्रेम की वो भूली सी याद, अकथित प्रेम की वो भूली सी याद, अपलक निहारती एक प्यासी फरियाद। अपलक निहारती एक प्यासी फरियाद, किताबों में सहेजा एक सूखा सा गुलाब। किताबों में सहेजा एक सूखा गुलाब, पन्नों में सिमटा वो जज्बाती सैलाब। पन्नों में सिमटा वो जज्बाती सैलाब, पुराने बक्से से फिर निकल आई। पुराने बक्से से फिर निकल आई। एक खत, एक कथा, कभी खुशी कभी व्यथा। एक खत, एक कथा, कभी खुशी कभी व्यथा। एक छोटी सी रचना और है। जब हम अकेले में बैठते हैं और ढूंढते हैं अपने उसी बचपन को जब हमारी नेफिक्री थी, खुशियाँ थी, उसी पे कुछ लिखा है हमने। मेरे छठपन के दिन, ए ज़िंदगी मुझे अपनी उलझनों से एक फ़रार दे दो। ए ज़िंदगी मुझे अपनी उलझनों से एक फ़रार दे दो, मेरी छुटपन के दिन एक उधार दे दो। मेरे छुटपन के दिन एक उधार दे दो। तितली के पीछे भागते सपनों की डोर, तितली के पीछे भागते सपनों की डोर, चांद तारों को छूने की चाहत चकोर। चांद तारों को छूने की चाहत चकोर, सावन के अंगना में कागज की नाव। सावन के अंगना में कागज की नाव, पूस की पुरवाई में सिगड़ी की ताव। पूस की पुरवाई में सिगड़ी की ताव, उल्लासित मौजों का वह साज दे दो, मेरे छुटपन के एक दिन उधार दे दो। उल्लासित मौजों का वह साज दे दो, मेरे छुटपन के एक दिन उधार दे दो। थक के चूर थे, थक के चूर थे फिर भी खेलने जाना था। थक के चूर थे फिर भी खेलने जाना था, न रोने की वजह थी न हंसने का बहाना था। न रोने की वजह थी न हंसने का बहाना था। अपने डिब्बे का पता नहीं, अपने डिब्बे का तो पता नहीं, पर साथी के डब्बे से खाना था। और दोस्त की फटी हुई नीकर को, दोस्त की फटी हुई नीकर को अपने शर्ट से छुपाना था। वैसी बेफिक्री दोस्ती के, वैसी बेफिक्री दोस्ती से फिर एक मुलाकात दे दो, मेरे बचपन के वो दिन उधार दे दो। मेरे बचपन के वो दिन उधार दे दो। हरिया के दादा अपने, रजिया काकी भी बाटे सपने। हरिया के काका अपने और रजिया काकी भी बाटे सपने। मिली दिवाली की मिठाई, ईद पे ईदी और सिवैया भी उड़ाई। मिली दिवाली की मिठाई, ईदी पे सिवैया भी उड़ाई। वैसुदेवम कुटुंबम के उस मंत्र को फिर एक आगाज दे दो। वैसुदेवम कुटुंबम के उस मंत्र को फिर से एक आगाज दे दो, मेरे छुटपन के वो दिन उधार दे दो। मेरे छुटपन के एक दिन उधार दे दो। नमस्कार। क्या बात है, बिल्कुल बचपन के दिन सामने आ गए सीमा जी। बिल्कुल स्कूल के दिन सामने आ गए, तो यादों से बोझिल कर दिया आपने। तो अब हम बुलाना चाहेंगे बिट्टू जैन जी को। बिट्टू जैन जी के बारे में कहना चाहूँगी कि गज़ल लिखने में उनका कोई सानी नहीं है, और उनका नाम सना जो है उनके ऊपर बिल्कुल बिल्कुल सही बैठता है। बिट्टू जी जो है अपनी मंजिल में लगी हुई हैं। उनके लिए सैयद हसन जावेद का एक शेर पढ़ना चाहूँगी। मंजिल अपनी दूर है लेकिन, मंजिल अपनी दूर है लेकिन, मिल जाएगी चलते चलते, मिल जाएगी चलते चलते। तो आइए बिट्टू जैन जी, आपका स्वागत है। नमस्कार, माँ सरस्वती को नमन करती हूँ। आप सभी का स्वागत, वंदन, अभिनंदन करती हूँ। और डिवाइन मेलोडी तहज़ीब के प्रोग्राम में मैं उपस्थित हूँ। किशन सेठी जी ने मुझे इस मंच के लिए आमंत्रित किया है, तो उनका मैं आभार व्यक्त करती हूँ और एक मुक्तक से शुरुआत करती हूँ। सुनिएगा।
जो वतन को बेच कर सौदा करे इंसान का, जो वतन को बेच कर सौदा करे इंसान का, वह पातक की भक्त हो सकता नहीं भगवान का, वह पातक की भक्त हो सकता नहीं भगवान का। लूट से इंसान की इंसानियत को जो नज़र, लूट ले इंसान की इंसानियत को जो नज़र, पात्र हो सकता नहीं वह ईश के वरदान का, पात्र हो सकता नहीं वह ईश के वरदान का। इसी में एक मुक्तक और बोल रही हूँ, सुनेगा। छुपाना भी ज़रूरी है, जताना भी ज़रूरी है, छुपाना भी ज़रूरी है, जताना भी ज़रूरी है। ज़माने में मोहब्बत की यही बस एक खराबी है, छुपाऊँ तो करेगी मुखबरी ये दो आँखें, छुपाऊँ तो करेगी मुखबरी मेरी ये दो आँखें, जताऊँ कैसे दुनिया को मोहब्बत इनकलाबी है, जताऊँ कैसे दुनिया को मोहब्बत इनकलाबी है। एक गज़ल रख रही हूँ, ये सुनिएगा। हमने आसान ज़िंदगी कर ली, हमने आसान ज़िंदगी कर ली, गीत गज़लों से दोस्ती कर ली, हमने आसान ज़िंदगी कर ली। शेर सुनिएगा। मैंने थोड़ी सी क्या उड़ान भरी, मैंने थोड़ी सी क्या उड़ान भरी, मेरे अपनों ने दुश्मनी कर ली, मेरे अपनों ने दुश्मनी कर ली, गीत गज़लों से दोस्ती कर ली, हमने आसान ज़िंदगी कर ली। अगला शेर अर्ज़ करती हूँ। जब कभी उनकी याद आई तो, जब कभी उनकी याद आई तो, हमने कुछ देर शायरी कर ली, हमने कुछ देर शायरी कर ली, गीत गज़लों से दोस्ती कर ली, हमने आसान ज़िंदगी कर ली। अगला शेर सुनिएगा। जब सफ़र में अंधेरा गहराया, जब सफ़र में अंधेरा गहराया, तेरी यादों से रोशनी कर ली, तेरी यादों से रोशनी कर ली, गीत गज़लों से दोस्ती कर ली, हमने आसान ज़िंदगी कर ली। मक्ते का शेर पढ़ती हूँ, गौर फरमाइएगा। प्यार करने की उम्र आई तो, प्यार करने की उम्र आई तो, मैंने गज़लों से आशिकी कर ली, मैंने गज़लों से आशिकी कर ली, गीत गज़लों से दोस्ती कर ली, हमने आसान ज़िंदगी कर ली। एक कुछ अलग एक गीत पढ़ रही हूँ, पर मैं उसको तहत में ही पढ़ने की कोशिश करूँगी। सुनिएगा।
मांग सितारों से भर देगा चल झूठे, मांग सितारों से भर देगा चल झूठे, कल चंदा भी लाकर देगा चल झूठे। मांग सितारों से भर देगा चल झूठे, कल चंदा भी लाकर देगा चल झूठे। बंद रखती हूँ। देख पड़ोसन जी तो लप लप करता है, देख पड़ोसन जी तो लप लप करता है, पर बेलन से मेरे भी डर लगता है। देख पड़ोसन जी तो लप लप करता है, पर बेलन से मेरे भी डर लगता है। ताक झाक पर तेरी, सुनिएगा, ताक झाक पर तेरी नज़र मेरी रहती, ताक झाक पर तेरी नज़र मेरी रहती, हद के अंदर हरकत तेरी सब सहती, हद के अंदर हरकत तेरी सब सहती, मतलब है ला जेवर देगा, मतलब है लागे समझ रहे हैं? मतलब है ला जेवर देगा चल झूठे, कल चंदा भी लाकर देगा चल झूठे। अगला बन रखती है। मर्दों की सारी चालाकी जानू मैं, मर्दों की सारी चालाकी जानू मैं, अन्यथा ना ले आप लोग। मर्दों की सारी चालाकी जानू मैं, मतलब से भोले बनते पहचानू मैं। मर्दों की सारी चालाकी जानू मैं, मतलब से भोले बनते पहचानू मैं। आधी सिर्फ पगार मुझे ला देता है, आधी सिर्फ पगार ला मुझे देता है, ईश्वर जाने बाकी का वो क्या करता है, ईश्वर जाने बाकी का वो क्या करता है। कह देता दफ्तर ने काटी, कह देता दफ्तर ने काटी चल झूठे, कल चंदा भी लाकर देगा चल झूठे। वाह भाई वाह। अंतिम बन रखती हूँ, सुनिएगा। डांट डपट कर मुझको चुप कर देता, डांट डपट कर मुझको चुप कर देता, अबला समझ मेरे पैसे ले लेता। डांट डपट कर मुझको चुप कर देता, अबला समझ मेरे पैसे ले लेता। अब सुनिएगा कि पत्नी क्या कह रही है पति को। घर में हाथ बटा मेरा अब, घर में हाथ बटा मेरा अब सुन ले तू, घर में हाथ बटा मेरा अब सुन ले तू, या फिर घर में रहे अकेला चुन ले तू, या फिर घर में रहे अकेला चुन ले तू। तभी रहूं मैं जब नौकर देगा, तभी रहूं मैं जब नौकर देगा, चल झूठे कल चंदा भी लाकर देगा चल झूठे। बहुत बहुत धन्यवाद। क्या बात है बिट्टू जैन सना जी, चल झूठे। अब तो ये जाके मुझे अपने पति को सुना ही देना ही पड़ेगा, चल झूठे। और अब मैं जिन्हें बुलाने वाली हूँ उन्होंने अपने पति को बिल्कुल सीधा किया हुआ है। हमारी दीदी हैं, हमारी आदरणीय हैं डॉक्टर कनकलता तिवारी जी। पत्र पत्रिकाओं में लिखती हैं, इनकी पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं, बहुत अच्छा लिखती हैं, बहुत अच्छा पढ़ती हैं। और मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगी, मैं चाहूँगी आप सभी उन्हें को सुने। तो उनकी ही दो पंक्तियों से उन्हें मैं बुलाना चाहूँगी। ज़िंदगी हसीन है हंस के बीत जाएगी, ज़िंदगी हसीन है हंस के बीत जाएगी, मुस्कुरा के देख हारी बाजी जीत जाएगी, मुस्कुरा के देख हारी बाजी जीत जाएगी। कनकलता तिवारी जी, स्वागत है। धन्यवाद सीमा। तो सबसे पहले माँ सरस्वती को नमन करती हूँ, मंच को वंदन करती हूँ और डिवाइन मेलोडी का मैं आभार करती हूँ क्योंकि हमें ये मौका दिया सबके सामने आने का। पहली रचना जो मैं पढ़ना चाहूँगी, तो स्त्रियाँ माता पिता नहीं रहती तो भी उनका मायके का आकर्षण हमेशा रहता है। तो ये कविता है, मायका हमेशा मायका रहता है। क्यों माँ का घर अब भी मुझको अपना अपना सा लगता है, क्यों माँ का घर अब भी मुझको अपना अपना सा लगता है, बाकी सारा जीवन पिछला क्यों सपना सा लगता है। धीमे कदमों से भाई जब दरवाजे पर आते हैं, झुकते कंधों पर बदली से पिता उतर आते हैं। क्या बात है। वाह भाई वाह। व्यंजन रचती भाभी 100 बार चाय को कहती है, व्यंजन रचती भाभी 100 बार चाय को कहती है, तब माँ की छवि
तब माँ की छवि जाने क्यों इन आँखों से बहती है। वाह वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, छत पर झुकते पीपल के पत्ते भी अपने लगते हैं। बचपन के जाने कितने सपने अब इनमें रहते हैं। वो डबल बेड जिस पर ना जाने कितने युद्ध लड़े थे बचपन में। कोने की वो खिड़की जिससे झोंके आए थे लड़कपन के। ये सारी यादें जीवन की जिस घर में छुप कर रहती हैं, उस घर में डैडी मम्मी की परछाई अब तक रहती है। वाह वाह भाई वाह वाह, सुबह सवेरे चाय की प्याली माँ की याद दिलाती है। भाभी फिर चुपके से आकर चादर मुझे उड़ाती है। हे ईश्वर, है यही प्रार्थना, सुखी रहें ये सभी सदा, बना रहे ये मधुर मायका, रहे सदा हम एक सदा। इसके साथ आगे बढ़ूंगी। वाह वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, वाह। धन्यवाद। आगे बढ़ते हुए बात होली की हो रही है। अभी अभी होली गई है और फाग का रंग जो है अभी भी गालों पर सूखा नहीं है, लेकिन सबने होली के बारे में इतनी मधुर बातें कही हैं और होली में कितना जो है कृष्ण राधा का मिलन और कितनी बातें होती है। लेकिन मैं होली का एक अलग रंग लेना चाहूँगी, वो है विरह वेदना का रंग। होली पर जिसका पति वहाँ नहीं रहता है या जिसका पिया घर पर नहीं है, तो उस विरहनी के क्या शब्द होते हैं उसको कहना चाहूँगी। रंग फाग का अंग लगा, रंग फाग का अंग लगा, जिया झर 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 बरसे, साथ पिया के राहत के मेरे नैना ऐसे तरसे। वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, जैसे चातक बाट तके एक बूंद नीर की पाने को, जैसे बादल तरस रहे अपना जल बरसाने को, कस्तूरी मृग से नैना, कस्तूरी मृग से नैना, छल छल यूं रस छल के, रंग फाग का अंग लगा, जिया झर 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 बरसे, रात पिया के राहत के मेरे नैना ऐसे तरसे। मादक ऋतु यूं मधमाती, बेचैनी बढ़ती जाती, कामदेव के सरसंधान न लिखते प्रीत की पाती, तप्त बदन जल रहा हाय, तप्त बदन जल रहा हाय, कब बरसेगा सावन फिर से, रंग फाग का अंग लगा, जिया झर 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 बरसे। वाह वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, काजल जैसी काली रातें और सघन हो जाती, हृदय चकोरी जब प्रीतम को कहीं नहीं है पाती, दूर पपीहा टेर रहा, दूर पपीहा टेर रहा, कैसे निकलूं मैं घर से, रंग फाग का अंग लगा, जिया झर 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 बरसे। वाह वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, वाह। इसके बाद एक रचना और पढ़ना चाहूँगी। जिंदगी हसीन है, हंस के बीत जाएगी, मुस्कुरा के देख हारी बाजी जीत जाएगी, रास्ते की ठोकरें दिगाना दे कभी तुम्हें, हौसला बना रहे तो राह हाथ आएगी, जब कभी उदासी शाम की डुबो दे ख्वाब को, जब कभी उदासी शाम की डुबो दे ख्वाब को, याद कर उजाले को तो रात गुजर जाएगी, जिंदगी हसीन है हंस के बीत जाएगी, बादलों की छाँव रोक पाती नहीं चांद को, एक पल में दूधिया सी चांदनी आ जाएगी, वाह वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, जर्रा जर्रा आसमां का देखता है ये ज़मीं,
दिल के आईने में हर एक बात ठहर जाएगी। ज़िंदगी हसीन है, हंस के बीत जाएगी। मुस्कुरा के देख, हारी बाजी जीत जाएगी। बहुत अच्छा। धन्यवाद। वाह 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 वाह, क्या बात, वाह। तो इसके साथ ही ये तहज़ीब का कार्यक्रम यहीं पर समाप्त होता है। यहाँ पर आने के लिए सभी का आभार करती हूँ जिन्होंने अपनी सुंदर सुंदर कविताओं से इस मंच को सजाया और हम सभी को इतना आनंद प्रदान किया, आप सभी को इतना आनंद प्रदान किया। तो फिर से आप सभी सुनने वाले शुद्ध श्रोताओं का भी अभिनंदन करती हूँ और आप सबको नमन करती हूँ कि इतनी देर आपने हमें सुना और अपनी तालियों से हमारा उत्साह बढ़ाया। तो फिर से सबका आभार और किशन सेठी जी का आभार और डिवाइन मेलोडी का आभार। तो फिर हम विदा लेते हैं तहज़ीब से। नमस्कार नमस्कार नमस्कार।